आरएस न्यूज जनता की आवाज में आप सभी का स्वागत है। देख रहे हैं आगरा में एरिया विवाद को लेकर किन्नरों के बीच में गैंगवार थम नहीं रहा। 3 दिन पहले चाकूबाजी के बाद बुधवार को फिर से किन्नरों में मारपीट हो गई। हाईवे पर घंटों ड्रामा चला, हाईवे जाम हो गया, किन्नरों ने कपड़े उतार दिए। विवाद में कई किन्नरों के चोट आई है। पुलिस ने किन्नरों को समझा बुझाकर बड़ी मुश्किल से हटाया। आगरा में किन्नरों के गुटों में बधाई मांगने को लेकर सीमा विवाद चल रहा है। खंदौली और ट्रांस यमुना के किन्नर गुट एक दूसरे के आमने सामने हैं। 3 दिन पहले ट्रांस यमुना कॉलोनी में हाथरस हाईवे पर मछली वाली पुलिया के पास किन्नरों के गुटों में जमकर मारपीट हुई थी। इसमें 2 किन्नर घायल हो गए थे, उन्हें अस्पताल में भर्ती करना पड़ा था। इसके बाद से लगातार दोनों गुटों के बीच में तनाव था। बुधवार को एक बार फिर से टेढ़ी बगिया चौराहे पर दोनों गुट आमने सामने आ गए। करीब 2 दर्जन किन्नर हाईवे पर आपस में भिड़ गए। विवाद में दोनों गुटों के बीच में जमकर मारपीट हुई, चप्पलबाजी भी हुई। इसमें कई किन्नरों के चोट लगी है। किन्नरों ने खींचतान में एक दूसरे के कपड़े भी फाड़ दिए। बीच हाईवे पर विवाद के चलते जाम लग गया। सैकड़ों लोगों की भीड़ लग गई। वहां मौजूद पुलिसकर्मियों ने किन्नरों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन किन्नरों ने किसी की न सुनी। मारपीट में कई किन्नर चोटिल होकर हाईवे पर बेहोश हो गए। इतना ही नहीं, किन्नरों ने इसके बाद अपने कपड़े उतार दिए, नग्न होकर जमकर हंगामा किया। करीब 45 मिनट तक हाईवे पर हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा। इसके बाद पुलिस ने आकर बड़ी मुश्किल से समझा बुझाकर उन्हें शांत कराया। सड़क से हटाने के बाद जाम खुला। खंदौली और ट्रांस यमुना के किन्नरों का आरोप है कि उनके एरिया में आकर दूसरे एरिया के किन्नर बधाई लेते हैं। कई बार इसको लेकर आपस में बातचीत हो चुकी है। मामला दिल्ली में उनके गुरु के पास तक पहुंच चुका है, लेकिन इसके बाद भी समाधान नहीं हुआ।